क्या आपके इन्फिनिक्स हॉट 10 मोबाइल में आवाज़ का मसला है? क्या आपका स्पीकर काम नहीं कर रहा, माइक आवाज़ रिकॉर्ड नहीं कर रहा या रिंगर आवाज़ नहीं दे रहा? तो ये वीडियो आपके लिए मुकम्मल और आज़मूदा हल लेकर आई है। अक्सर मोबाइल टेक्नीशियंस को ये मसला दरपेश होता है कि फ़ोन ऑन होता है लेकिन स्पीकर से आवाज़ नहीं आती, माइक बिल्कुल डेड हो जाता है या रिंगर बिल्कुल खामोश हो जाता है। इस वीडियो में हमने इन सब मसाइल का मरहलावार हल बताया है। इस वीडियो में आप सीखेंगे इन्फिनिक्स हॉट 10 स्पीकर काम न करने का मुकम्मल हल, इन्फिनिक्स हॉट 10 माइक जंपर सॉल्यूशन जब माइक आवाज रिकॉर्ड न करे, रिंगर वेज और जंपर सॉल्यूशन जब आवाज कम या बिल्कुल गायब हो, प्रोफेशनल तरीके से ऑडियो आईसी, वेज और जंपर पॉइंट्स को चेक करने का तरीका। ये वीडियो खास तौर पर मोबाइल रिपेयरिंग स्टूडेंट्स और प्रोफेशनल टेक्नीशियंस के लिए है जो इन्फिनिक्स हॉट 10 के साउंड मसाइल का 100% टेस्टेड हल चाहते हैं। इस गाइड को फॉलो करके आप आसानी से स्पीकर, माइक और रिंगर के मसाइल हल कर सकते हैं बगैर पूरा मदरबोर्ड तब्दील किए। हमारा मकसद है आपको बेहतरीन और प्रोफेशनल मोबाइल रिपेयरिंग सॉल्यूशंस फराहम करना, जैसे कि वोल्टेज टेस्ट पॉइंट्स, जंपर वेज, आईसी रिप्लेसमेंट और हार्डवेयर रिपेयरिंग गाइड्स। मजीद रिपेयरिंग वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर जरूर करें।